देखो बार बार गिर रहा है। गाइस चेक करिए ये गाइस गहरे पानी में। तो अच्छा गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो आज हम लोग जाने वाले हैं वाटरफॉल की तलाश पे। यहाँ पे देखिए साइकिल भी है और चलते हैं। और इन भाई को भी सब्सक्राइब कर लेना, PJD व्लॉग्स। तो चलते हैं फुल पावर। ये गोप्रो लाया है, व्लॉग बहुत मस्त मस्त बनाता है गाइस, जा करके देखिए, चेक करिए। तो जाते हैं और आपको दिखाते हैं। तो गाइस फुल पावर, चलते चलते थक गए हैं गाइस। वो तो चला गया, नहीं दिख रहा होगा आपको, वो पीछे भी नहीं है, चला गया वो आगे। तो चलते हैं, उसको भी दिखाते हैं आप। गाइस आके पहुंच चुके हैं हमारे पीछे पे। 1 सेकंड के लिए देखिए गाइस, क्या मस्त आ रहा है गाइस। कहाँ नहीं जा रहा है गाइस, जाते हैं और नहाते हैं गाइस। चेक करिए, बहुत मस्त आ रहा है, पानी पूरा ठंडा है। मेहनत करने के बाद फल मिला है, पूछ पूछ के आया हूँ मैं। तो गाइस सिनेमैटिक जरूर से चेक करिएगा गाइस। आगे में जानते हैं और नहाते हैं गाइस। गाइस चेक करिए ये गाइस, कितना पानी है। और देखिए पैर डालते ही कितना घुस जाता है। आगे में चलते हैं और बैग रखते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए पैर अंदर घुसाते ही इतना पानी गाइस, ये देखिए, ये चेक करें। और उन भाई को देखिए पत्थर के ऊपर खड़े हैं, बहुत मस्त लग रहा है। आप भी एक बार आइए गाइस, आगे में चलते हैं और दिखाते हैं आपको ट्रैकिंग कर करके। ये देखिए पानी का बहाव गाइस, क्या तेज आ रहा है। गाइस आगे में जाके बैग रखते हैं। तो गाइस ये देखो बार बार गिर रहा है, कैप्चर नहीं कर पाया, उसको नहलाते हैं। ये देखो कैमरा है गाइस, इसलिए नहीं भिजाया। अभी देखिए आगे पे कितना अच्छा माहौल है। चलते हैं गाइस आगे की तरफ। ये देखो उधर पे भी आदमी लोग हैं गाइस, ये देखो। तो गाइस बैग लाते हैं, बैग लाना नहीं हुआ गाइस। तो गाइस यहाँ पे मोबाइल है। तो गाइस अभी रिएक्शन वीडियो भी लेंगे लोग से कि कैसा लग रहा है। गाइस मोबाइल कैप यहाँ पे रख चुके हैं। ये देखो गाइस, ये चेक करो, ये देखो गाइस। और आगे जाओ भाई, कैमरा पकड़ डाले। ये देखो गाइस, इसका कैमरा मुझे पढ़ना पड़ रहा है। रुको, तुम थोड़ा दूर जाओ। भाई पानी इतना नहीं है, बहुत मस्त लग रहा है। एक टाइम के लिए गाइस उधर देखो क्या मस्त सीन आ रहा है। यहाँ पर पानी भी बहुत है गाइस। प्यार दिखाओ गाइस, आपके लिए इतना दूर आया हूँ मैं, आपके लिए गोरसुख से पूरा अंदर में 5.5 किलोमीटर घुस के आया हूँ ऐसा वाटरफॉल दिखाने के लिए गाइस। देख ही सकते हो। और पता नहीं क्या कुछ हो रहा है, ये तो पूरा फुल मौज मस्ती में देख सकते हैं। अपन भी कम नहीं है, नहीं दिखाएंगे। अरे पानी पानी, फोन पकड़ भाई तेरा। तो गाइस ये घुस चुका है अंदर पे। तो रुको मैं थोड़ा सिनेमैटिक्स वगैरह लेके आता। तो अभी यहाँ पे इतना पानी नहीं है। तो गाइस थूक आ गया था। तो गाइस एक बार इसको धक्का देते हैं। मत करो ओए, मत कर बेटा। भाई इनके पत्थर है, मत करो। तो गाइस ये देखो, अब मजा आ गया गाइस, फुल मौज। गहरे पानी में, और इसको देखिए ऊपर से आ रहा है। जाके कैसा लगा ओए, जाके कैसा लगा? तो गाइस ऊपर में जाते हैं हम लोग। देखिए गाइस क्या मजा आ रहा है। तो गाइस ऊपर के साइड जाते हैं, ऊपर के साइड देखो कैसा आ रहा है।
तो गाइस बार बार गिर जा रहे हैं। कैसा लग रहा है? पता नहीं अजीबोगरीब बहुत कुछ लग रहा है। बहुत मस्त लग रहा है। ये देख, अब लो फोटो, अब ले। ओ भाई, अब ले लो फोटो। ले जा रहा है गाइस। तेरा फोन गिरेगा तो नहीं ना भाई? गिर गया तो काम से गया। तो गाइस ये चीज देखना अभी। थोड़ा गाइस ऊपर में जाके कैसा लग रहा है? पता नहीं अजीबोगरीब बहुत कुछ। फैमिली ये कांडो अभी जाने वाला है आगे तक।